अगर आपके नींबू के पौधे में भी फूल या फल नहीं आ रहे हैं, तो इसका बहुत आसान उपाय है। सबसे पहले कैंची या प्रूनर को सैनिटाइज करके अपने पौधे के ब्रांचेस को हल्का हल्का काट लीजिए। खासकर उन ब्रांचेस को जरूर काटें जो पुराने हो चुके हैं। अब मिट्टी की अच्छी तरह गुराई करके बोन मील डाल दीजिए। अगर आपके पास बोन मील नहीं है, तो 4-5 अंडे के छिलकों को सूखाकर इसका बारीक पाउडर बना लीजिए और इसे गमले में डालें। देखिए, 2 महीने बाद का अपडेट, हमारे नींबू के पौधे में फूल आना शुरू हो चुका है और कुछ दिनों बाद इसमें फल भी बनने